શરૂ થયેલી ગતિશક્તિ વિશ્વવિદ્યાલયનો દ્વિતીય દીક્ષાંત સમારોહ સંપન્ન મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલે પ્રેરણાદાયી દીક્ષાંત પ્રવચનમાં વિદ્યાર્થીઓને માર્ગદર્શન આપ્યું કેન્દ્રીય રેલવે મંત્રી અશ્વિની વૈષ્ણવની ગરિમામય ઉપસ્થિતિ તો મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલે વડોદરા ખાતે વડાપ્રધાન નરેન્દ્રભાઈ મોદીની પ્રેરણાથી શરૂ થયેલી ગતિશક્તિ વિશ્વવિદ્યાલયના દ્વિતીય દીક્ષાંત સમારોહમાં સંબોધન કર્યું હતું અદ્વિતીય દીક્ષાંત સમારોહમાં કેન્દ્રીય રેલવે મંત્રી અને યુનિવર્સિટીના કુલાધિપતિ અશ્વિની વૈષ્ણવની ગરિમામય ઉપસ્થિતિમાં બસ્સોને ઓગણચાલીસ વિદ્યાર્થીઓને વિવિધ વિદ્યાશાખાની પદવી એનાયત કરવામાં આવી હતી મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલે આ પ્રસંગે આઝાદીના મૃતકાળમાં પોતાની કારકિર્દીની શરૂઆત કરનારા ગતિશક્તિ વિદ્યાલયના યુવા પદવી ધારકોને વિકસિત ભારત અધરેટ બે હજાર સુડતાલીસના નિર્માણમાં મહત્વપૂર્ણ ભૂમિકા નિભાવવા આહવાન કર્યું હતું वदुमाते हमने जनावियो तो के ट्रांसपोर्टर ने लॉजिस्टिक्स क्षेत्र में कार्य की दिशा रु करवा जई रहला विद्यार्थियों ना जीव जीवन मा आर्थिक नवो अध्याय शुरू थवा जई रहो छे आज का यह हमारा वैश्विक नेता और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी के विकास भी विरासत भी के मंत्र को भी चरितार्थ कर रहा है आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि आज से डेढ़ सौ साल पहले बरोड़ा स्टेट की अपनी रेल लाइन थी उस समय बैलगाड़ी से चलने वाली रेलवे लाइन डबोई से मियाँ गाँव के बीच शुरू की गई थी बरोड़ा की इस रेल विरासत को आगे बढ़ाते हुए प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक सेक्टर को नई दिशा देने के उद्देश्य के साथ इस गतिशक्ति यूनिवर्सिटी का शुरू किया गया है इस तरह से विश्वविद्यालय विरासत और विकास का सुनहरा संगम है दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर पर स्थित बरोड़ा ऐसा जंक्शन है जो गुजरात को देश के सभी भूभागों से जोड़ता है बुलेट ट्रेन का फैब्रिकेट यूनिट बॉम्बारियर का मेट्रो ट्रेन कोच मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इस जिले में और हल और हाल ही में टाटा एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग कॉम्प्लेक्स की भी भेंट प्रधानमंत्री जी ने दी है आदरणीय मोदी जी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे वे अक्सर कहा करते थे कि विश्व में जो भी श्रेष्ठ है वह गुजरात में होना चाहिए आज उन्हीं की प्रेरणा से गुजरात में एन एफ एस यू आर आर यू और नेशनल फार्मिंग यूनिवर्सिटी जैसी सेक्टर स्पेसिफिक यूनिवर्सिटी कार्यरत है ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक सेक्टर के विकास के लिए शुरू की गया यह गतिशक्ति विश्वविद्यालय भी इसी दिशा में एक और उत्तम उदाहरण है यह देश की एकमात्र ऐसी यूनिवर्सिटी है जो ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक सेक्टर के सुनियोजित विकास को सुनिश्चित करने के लिए गुजरात में शुरू की गई है